लखन कहु हर्ष लहमय क्रोध पाप कर मूल जहि पथ जन अनुचित करहि चरहि विष प्रतिकूल। सात जगत में सुनो मुनि क्रोध पाप कर मूल जय बच्चा अनुचित कराए चरहि विष प्रतिकूल। फिर मैं तो आपका धातु क्रोध रोककर मेरे ऊपर दया करें। क्रोध करने से यह टूटा हुआ धनुष छूट नहीं सकता। आप कब से खड़े हैं, आपके चरण दर्द करते होंगे, इसलिए आप बैठ जाइए। यदि ये धनुष आपको अत्यंत प्रिय है तो किसी बड़े गुणी कारीगर को बुलवा कर छुड़वा लीजिए, नहीं तो कोई ठीकरी ठोकवा लीजिए। अपराधी तो खुद हो जनाब, जो चंका बिगाड़ने आए हो। भाई जब कहीं बिगड़ चुके तब घी निकालने आए हो। यह धनुष हजारों वर्षों से था मिथिलापुर में पड़ा हुआ। तब से मैं था मिथिलेश्वर के हक उनका भी था पड़ा हुआ। जिसका हक था उसने उसको अपने आगे तोड़वा डाला। पर ये जनाब आप होते हैं कौन जो करते हैं गड़बड़ चाला। भोले राम देहि होरा बतब विचार बंधु लघु तोरा। हे राम, ये तुम्हारे ही नरम स्वभाव के कारण ये तुम्हारा भाई मुझे बार बार कर शब्दों का प्रयोग कर रहा है और इसे समझाते नहीं हो मेरे शील और स्वभाव को। मन मलिन तन सुंदर कैसे विषरस भरा कनक घट जैसे। ऊपर से तो इतना सुंदर है लेकिन अंदर ऐसे काला है जैसे कि सोने के लोटे में जहर मिला करके घोड़ा। एक धर्म एक नर्म, क्या कुटिल नीति है दोनों की। अरे विश्वामित्र, देखते रही हो चालाकी इन चेलों की। भोले राम जोर जुग पानी सुनहु नाथ तुम सहज सुजाना। बालक बचन करिए नहीं काना। हे राम, आप तो समाजी में सुजान हैं। आप इस बालक के वचन पर कान न दीजिए, क्योंकि बर्रे और बालक का एक ही स्वभाव होता है। इसलिए संत महात्मा इन्हें नहीं छेड़ते हैं। फिर इस बालक ने तो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ा है। आपका सच्चा अपराधी तो मैं हूँ। कृपा कोट बत अथवा बंधन जो कुछ करना है आप मेरे ऊपर कीजिए। एक हाथ आपके हाथ में कुठार है और उसके नीचे मेरा मस्तक है। आपका क्रोध जिस प्रकार शांत हो आप वही उपाय कीजिए। कह मुनि राम जाय ऋष कैसे अजहु अनुज तव चितव अनैसे। राम, बताओ, तुम कहते हो अपने क्रोध को शांत कर लो, शांत कर लो, लेकिन देखो तुम्हारा भाई मुझे ऐसी टेढ़ी आंख से देख रहा है जैसे इसके वंश में कोई काना रहा। यही देख कुठार न दीना तो मैं काहे कोप कर कीना। अगर आज इसके कंठ में कुल्हाड़ा नहीं दिया तो आज क्रोध करके मैंने क्या किया। गर्भ स्रवहि अवनि परवनि सुनि कुठार गति घोर। परशुषत देखत जियत बैरी भूप किशोर। मेरे फंसे की आवाज को सुन करके गर्भाणी स्त्रियों के गर्भ छीन हुआ था हुआ करते वो आज फंसा और उसके कंठ में बहि नहात दहरि छाती भाप उठारे कुंठित निपिढ़ाती। आज मेरा फंसा बाहर हो रहा है। आज विधाता ने मुझे दुसह दुख दिया, दुसह दुख दिया। भय बाम लुढ़ फिरे सुभाव मोरे हृदय कृपा कसकाओ। मेरे हृदय में तो कृपा कभी नहीं, लेकिन आज ये विधाता क्या हो रहा कि जो ये परसा बाहर हो रहा और मेरा क्रोध ये सामने मूर्ति आती है तो मेरा शांत हो जाता है। सुनी सौमित्र बिहत सिर नावा भावत मूर्ति अनुकूला बोलत बचन झरत जन फूला। हे मुनि, जब आप वचन बोलते हैं तो मानो चूहे और चमेली के फूल रहते हो। जब दया करने से आपका शरीर जलता है तो क्रोध आने पर विधाता ही रक्षा करते होंगे। देखना समझना सावधान, कहीं मूर्ख होकर मत रह जाना। फिर न हो कहीं आपका इस जगह मंदिर बनवाना। फिर पूजा की सामग्री तो हम नहीं साथ में रखते हैं। महाराज यदि स्वीकार करें तो हार भेंट कर सकते हैं।
देख जनक हठ बालक ये हो तीन चाहत जल जमपुर गे हो। इस बालक को संभाल करके और कहते क्यों नहीं हो ये यमपुर को जाने के योग्य हो चुका है। बेज करहु के आँखिन ओटा देखत छोटे खोट नृप ढोट। इसको मेरी आंखों से ओझल क्यों नहीं करते हो। अब नहीं तो इसे मार डालूंगा मेरे काल के। पियसे लखन कहा मन माही मोरे आँख कतहु को नाही। हे मुनि, यदि आप मुझे नहीं देखना चाहते हैं तो आप अपनी दोनों आंखें बंद कर लीजिए। जैसे अंधे को नहीं दिखाई देता है वैसे आपको भी कुछ नहीं दिखाई देगा। आंखों से आंखें करती है तो आंखें मूंद चले जाओ। तबीयत चाहते घबराती है तो दिल पे हाथ मले जाओ। तब बिना बुलाए आए थे आप बिना कहे चल सकते हो। यदि नियत धनुष खंडन से है तो इसको भी ले जा सकते हो। परशुराम तव राम प्रति बोले बुरियति क्रोध। शंभु सरासन तोरि सठ करसि हमारे प्रभु। अरे राम, ये शंकर जी के बिना की नाम धनुष को खंडन करके और आज मेरा प्रमाण कर रहे हो। अब मैं परशुराम कहलाता हूँ, तू भी राम कहता है। बंधु कहि कटु सम्मत तोरे तू छल विनय करसि कर जोरे। तेरी ही सम्मत से तेरा भाई मुझे बार बार कर शब्दों से प्रयोग कर रहा। अब तू मेरे साथ संग्राम कर, नहीं तो राम का छल विनय छो। करसि कर जोरे। और तू बार बार हाथ जोड़ करके विनती करता है और तेरी ही सम्मत से तेरा भाई मुझे बार बार कर शब्दों का प्रयोग कर रहा है। कर परितोष मोर संग्रामा नाही तो छाड़ कहाऊ बरामा। अब तो ये सभी छलकम को त्याग करके और मेरे साथ संग्राम करो, नहीं तो राम का कहाना छोड़ दो। छलुदज करहि समर शिवद्रोही बंधु सहित नत मारव तोहि। आज जो शिवद्रोही शंकर जी के बिना की नाम धनुष को खंडन किया है उसको अलग नहीं होगा। उसके साथ साथ तुम दोनों भाइयों को मारने के लिए तैयार हो। मन मुस्काहि राम सिर नाय गुण लखन कर हम पर रोषो कतहु सुधाई होते बड़ दोषो। आहा, दोष तो लखन लाल जी का है किंतु क्रोध हमारे ऊपर करते हैं। कहीं कहीं सीधेपन में भी बड़ा दोष होता है। तेरा जानकर सब लोग शंका करते हैं क्योंकि तेरे चंद्रमा को राहु भी नहीं करसता। हे नाथ, आप में और मुझ में संग्राम कैसे हो सकता है। कहाँ चरण कहाँ मस्तक। हमारा 2 अक्षर का नाम राम है और आपका फरसा के सहित 5 अक्षर का नाम परशुराम है। हम में तो केवल एक गुण धनुष है और आप में परम पवित्र 9 गुण है। रजो तपस्वी संतुष्टा क्षमाशीलो जितेंद्रिया दाता ज्ञानी देवष्टा ब्राह्मणों नो भिन्ना। हे देव, हम सप्तराज से आपसे हारे हुए हैं। विप्र प्रसादात धन्य धरोहम, विप्र प्रसादात कमला वरोहम, विप्र प्रसादात अजिता जोहम, विप्र प्रसादात मम नाम रामा। हमें अपना दास जान करके क्षमा कीजिएगा। बार बार मोर विप्र बर कहा राम सन राम। बोले भृगुपति सरुस हसी कहूँ बंधु सम बाम। अरे राम, अब तू ही अपने भाई के समान होता जा रहा है। निपटहि बीज करी जानहि मोहि मैं तस विप्र सुनाऊं तोहि। मैं जैसा ब्राह्मण हूँ मैं तुझसे कह के बताता हूँ, नहीं तो संग्राम भूमि के लिए तैयार हो जाओ। चाप सुवासर आहुति जानू कोप मोहरे अति घोर किसान। चाप मेरा सुआ के समान है और आहुति उसमें गुबार, और जो मेरा ये क्रोध वो अग्नि प्रचंड अग्नि के समान है, उसमें हवन कर दिया। समदिसेन चतुरंग सुहाई महामहीप भये पशुआई। मैं राजाओं की चतुरंगिनी सेना उसी हवन कुंड में आहुति दे दी। मैं यही परसु काटि बल दीने समर जग बहु कोटि कीने। मैं अपने इस फलसे से कई बार
काट करके आहुति दे दी और यज्ञ किया हूँ। भंजऊ चाप दाप बड़ बाड़ा अहमित मन हो जीती जग ठाड़ा। आज तू शंकर जी के बिना की राम धनुष को खंडन करके और अपने ऊपर घमंड करता है कि मैं संसार के ऊपर विजय प्राप्त किया है। राम कहा मुनि कहु विचारे ऋषयति बड़ि लघु चोट हमारी। हे नाथ, आप वचन विचार कर कहिए। तुम्हारी थोड़ी सी चूक और आपका इतना बड़ा क्रोध, ये धनुष तो छूते ही मात्र टूट गया। फिर मैं अभिमान किस बात का करूं? जो अवनीत रहे विप्रवदी सत्य सुनो भृगुनाथ, तो अस्पोजक सुवर जही भैरव नामई मात। देवता दैत्य राजा तुम्हारे समान बलवान क्यों ना हो, किंतु रंग के लिए प्रचारे तो सुखपूर्वक लड़ सकता हूँ, चाहे वह काल ही क्यों ना हो। जो क्षत्रिय का शरीर धारण करके रण में संकोच खाता है, वह कुल कलंक के नीच भाव समझा जाता है। महाराज विजय हम करते हैं और आप बिगड़ते जाते हैं। हम जितना नपते जाते हैं प्रभु उतना चढ़ते जाते हैं। इतनी हट, इतनी घबराहट, इतना क्रोध नहीं अच्छा। आनंद प्रभु एकता में है, ये बैल विरोध नहीं अच्छा। बिगड़ जाए जो हम कहीं, वो उन्नत हो जाए फिर पवे संसार में, जिससे हम डर जाए। तारीफ नहीं, अभिमान नहीं, अपना स्वभाव कहते हैं हम। जब बहुत चढ़ता है कोई तो कौन नहीं रहते हैं हम, चाहे वह कोई भी हो, हम उससे दो भाग करे। यदि काल भी आलम में तो कुछ भी उसके साथ करे। इसलिए ना पर्चा दिखलाओ, हम खूब ना उसका करते हैं। हाँ, एक शस्त्र है महाराज जिससे हम अब भी डरते हैं। वह सब नहीं लोहे का है और नहीं साथ में रहता है, फिर भी प्रभु से पटक नहीं हर वक्त साथ में रहता है। तो ये बतला दे वह क्या है जिससे अपना नीचा सर है। महाराज देखिए सीने पर ये उन चरणों की ठोकर है, कोमल है किंतु हमें सदा भय देत। इसमें ही वो शक्ति है जो हमें पराजय देत। स्वामी मृदुगुण है वचन रघुपति के उधरे पकल परस धरे मायके के। सुनि मृदुगुण है वचन रघुपति के उधरे पकल परस धर्मति के। श्री राम जय राम जय जय राम, जय सिया राम जय जय सिया राम। क्या मेरे दादा गुरु उनके चरण चिन्ह, उनके चरण चिन्ह तो भगवान विष्णु के पास थे, लेकिन ये दिखा रहा कि मेरे हृदय में उनका चिन्ह है। लेकिन मुझे अभी भी भ्रम हो रहा है। उन्होंने ये सारे नाम का धन्यवाद दिया और ये कहा था कि इसकी प्रचर्चा को अगर कोई चढ़ा देगा तो समझ लेना कि मेरा अवतार हो चुका। और अगर इस प्रचर्चा को नहीं चढ़ाया तो फिर ये सोचना कि ये माया। राम रमापति कर धनु ले हो, है चहु मिटे मोर संग हो, है चहु मिटे मोर संग हो। हे रमा के पति राम, अगर आप सही में अवतार रूप में आ चुके हैं तो आपका दिया हुआ सारंग नाम का धनुष आप इसकी प्रशंसा को चढ़ाएं, और अगर इसकी प्रशंसा नहीं चढ़ती है तो दोनों भाइयों के साथ आज भूमि में तुम मारे जाओ। भेंट चापया पुरी चली गए, परशुराम विषम भय। जाना राम प्रभाव तब पुलक प्रभु निकला, गोर पान बोले बचन प्रेम हृदय समा। जय जयति जय रघुवंश भूषण राम राजीव लोचन। जय जयति
राजीवलोचनं त्रैतापखण्डन जगन्मण्डन ज्ञानगम्यगोचर अद्वैत अविनाशी अनंत मोक्षप्रद अविभजनो अद्वैत अविनाशी अनंत मोक्षप्रद अविभजनो अवसर विधि पारका अन्य जगत विडोबनं जय जयति जय रघुवंशभूषण राम राजीवलोचनं जय राम राजीव